आज हम बात करेंगे खांसी के विषय में। खांसी वह प्रक्रिया है जिसमें सांस जब तेज़ी के साथ और झटके के साथ बाहर निकलता है तो हमारे श्वसन तंत्र में स्थित बलगम व अन्य बाह्य तत्व झटके के साथ बाहर निकल जाते हैं। कभी कभी खांसी के साथ अन्य लक्षण भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि छाती में दर्द, सांस का फूलना, खांसी में खून आना, खांसी में अत्यधिक बलगम आना, आवाज़ का बैठ जाना आदि। खांसी के अनेक कारण होते हैं। अधिकांश मामलों में खांसी का कारण हमारे श्वसन तंत्र में कहीं ना कहीं कुछ दोष होता है। ये दोष ऊपरी श्वसन तंत्र में हो सकता है, निचले श्वसन तंत्र में हो सकता है, और दोष के कई कारण हो सकते हैं, जैसे कि कोई इन्फेक्शन हो, सूजन हो, कोई फॉरेन बॉडी हो, धूल, धुआं, बहुत गर्म हवा, बहुत ठंडी और खुश्क हवा सांस की नली में चली जाए, कैंसर आदि। लेकिन कभी कभी खांसी का कारण हमारे श्वसन तंत्र न होकर और कहीं भी होता है, जैसे कि कभी कभी पेट से एसिड ऊपर उठ के गले में आ जाना और वो गले को इरिटेट करता है और खांसी पैदा करता है। इसको हम GERD कहते हैं। इसी तरह से हार्ट फेल्योर, इसी तरह से साइनोसाइटिस और कुछ प्रकार की औषधियाँ भी खांसी कर सकती हैं। खांसी की पकड़ के लिए मरीज़ का इतिहास जानना बहुत ही आवश्यक है। इसके अतिरिक्त कारण के और परिस्थिति के अनुसार कुछ जांचों की भी आवश्यकता पड़ती है, जैसे कि बलगम की जांच, खून की जांच, सीने का एक्सरे, CT और कुछ केसेस में हृदय के लिए ECG व इको व पेट के लिए एंडोस्कोपी। खांसी के इलाज के लिए ये जानना आवश्यक है कि खांसी का सही कारण क्या है, तभी उसका सही इलाज संभव है। जैसे कि यदि खांसी इस्नोफीलिया की वजह से है तो इस्नोफीलिया का इलाज, यदि खांसी ट्यूबरकुलोसिस की वजह से है तो TB का इलाज, इसी तरह खांसी यदि पर्ट्यूसिस या काली खांसी है तो पर्ट्यूसिस का इलाज, और यदि खांसी किसी दवाई की वजह से है तो दवाई को रोकना। इसके अतिरिक्त कारण और परिस्थितियों के अनुसार खांसी के इलाज के लिए एंटीबायोटिक्स, सांस की नलियों को फैलाने वाली औषधियाँ, कफ सिडेटिव्स, बलगम को निकालने वाली औषधियाँ, एंटीकोलिनर्जिक्स और स्टेरॉइड्स का भी इस्तेमाल किया जाता है। खांसी के विषय में मैं आपको ख़ास तौर से 2 सुझाव देना चाहता हूँ। पहला ये है कि खांसी को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, ख़ास तौर से यदि खांसी 3 हफ्ते से ज़्यादा समय की हो, खांसी के साथ खून आ रहा हो, अत्यधिक बलगम आ रहा हो, खांसी के साथ आवाज़ बैठ गई हो, बहुत ज़्यादा वज़न गिर गया हो आदि। और दूसरी ख़ास बात यह है कि खांसी का इलाज स्वयं या दूसरों की सलाह से नहीं करना चाहिए, ख़ास तौर से एंटीबायोटिक्स और कफ सिरप नहीं लेने चाहिए। ऐसा करने से कभी कभी नुकसान हो सकता है और सेल्फ ट्रीटमेंट करने से कभी कभी खांसी के सही कारण की पकड़ में विलम्ब हो सकता है और उसकी वजह से मामला गंभीर व जटिल हो सकता है, ख़ास तौर से यदि खांसी कैंसर या ट्यूबरकुलोसिस की वजह से हो। अतः मैं ये कहना चाहूँगा, यदि खांसी 15-20 दिन से अधिक समय की हो तो सेल्फ ट्रीटमेंट ना करें, डॉक्टर के पास जाएं और डॉक्टर की सलाह अनुसार ही उसका इलाज करें।